हेलो गाइस। आज आए हैं हम एक नई वीडियो के साथ जिसमें आपको बताएंगे कि आप अपनी किसी भी कॉमेडी वीडियो या किसी भी वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट कैसे ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपनी वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट ऐड कर सकते हैं। इससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल हर एक जानकारी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड वाले बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे सबसे पहले। तो दोस्तों हमें करना क्या है, हमें सबसे पहले अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और हमें उसके सर्च बार में टाइप करना है स्लैप साउंड इफ़ेक्ट, SLAP, स्लैप साउंड इफ़ेक्ट जो कि लिख के आ रहा है, हमें टाइप करके एंटर कर देना है। उसके बाद में हमारे सामने एक इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा और वहाँ लिख के आ रहा होगा डाउनलोड स्लैप साउंड। पहली ही वेबसाइट होगी, आपको उसी पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने दूसरा पेज ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दूसरा पेज ओपन हुआ है, इसमें आपको बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट मिल चुके हैं। आप कोई भी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको करके दिखा दे सकता हूँ कि कैसे आप अपने साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से यह दे रखा है कि एरोप्लेन, एनिमल, एप्लॉज, कार्स, सिटी साउंड, क्राउड टूर, सभी प्रकार के साउंड यहाँ से मिल जाएंगे। तो दोस्तों मैं सबसे पहले एक एरोप्लेन का साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करता हूँ। तो एरोप्लेन का साउंड इफ़ेक्ट करने के लिए मैं यहाँ क्लिक करता हूँ। फिर मेरे सामने एरोप्लेन वाले जो हैं, जितने भी एरोप्लेन के साउंड जो इफ़ेक्ट थे वो आ गए हैं, ओपन हो गए हैं सामने। तो मैं इस वाले साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड करूँगा। तो इस वाले साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड करूँगा तो पहले मैं देख लेता हूँ इसको बजा करके। तो दोस्तों ये साउंड इफ़ेक्ट जो है डाउनलोड कर सकते हैं हम इस साउंड इफ़ेक्ट को। तो हम इस साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड MP3 पर क्लिक करेंगे। डाउनलोड MP3 पर क्लिक करने के बाद में ये साउंड इफ़ेक्ट जो है डाउनलोड हो जाएगा। साउंड इफ़ेक्ट जो है हमारा डाउनलोड हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ से आप किसी भी प्रकार का साउंड जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।